गुड मॉर्निंग एवरीवन मु कान्हा आज गुरुत्वपूर्ण खबर गुड़िक आपको जनइबी न्यूज गुड़िक भल लगे निश्चित भाव गोटे लाइक करी चैनल को सब्सक्राइब करने चलतु आज गुरुत्वपूर्ण खबर गुड़िक नजर पकाइबा। तेबे पुणी कलबल करिबो खरा राज्य को पुणी धीरे धीरे फेरुछि गरम। आज 5 दिन मध्य विभिन्न स्थान में तापमात्रा 6 ରୁ 8 डिग्री पर्यंत वृद्धि पाइबा नहीं पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग केन्द्र। सेहिभଳି आजिठारु आरंभ करी 20 तारिख पर्यंत तापमात्रा आहुरी अधिक वृद्धि पाइबार संभावना रही। परवर्ती अपडेट रही पणा संक्रांति रे फल दर हैला आकाश छुआ। पणा संक्रांति पाई राजधानी रे फल दर आकाश छुआ होइछि। विशेष करी बेल तरभुज कदली नडियार दाम व्यवसायी माने चढ़ा दर रे बिक्री करुथिबार देखिबाकू मिलिछि। तबे गत किछि दिन तळे गोटिए बेलर दर 15 टंका बिक्री हेउथिला। हठात पणा संक्रांति उपलक्षे गोटिए बेलर दाम 40 टंकार बिक्री हेउछि। सेहिभଳି कदलीर डजन 100 टंका को टपिछि। परवर्ती अपडेट रही प्रति चाषी को मिलिबो 3000 टंका। केमिति पाइबे जानंतु। ग्रामांचलर क्षुद्र चाषी पाई एही योजना कार्यकारी करा जाइछि। एही योजना रे शामिल हेबा पाई आपणक बयस 18 ରୁ 40 वर्ष बयस निहाती होइथिबा आवश्यक। वर्तमान एही योजना रे शामिल हेबाकू प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आह्वान दैछंती। प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना रे 2 कोटी ରୁ अधिक चाषी पंजीकरण करि सारिलेणी। एही योजना रे प्रति चाषी को 3000 टंका प्रदान करुछंती केंद्र सरकार। तेबे एही 3000 टंका पाइबा पाई जणे कृषक मासको सरकारक पांठी रे 100 टंका जमा करिवे। तेबे सरकार मध्य सेठारे आउ 100 टंका जमा करिवे। अर्थात आपण जेतिकी टंका जमा करिवे सरकार मध्य सेतिकी टंका जमा करिवे। फलरे आपणक टंका द्विगुणित होइजिवो। परवर्ती अपडेट रही बोरवेल रे खसी पड़िला शिशु। तेबे मध्य प्रदेश रेवा जिले में यह घटना देखा मिली। पिलाटी खेलु खेलु अन्यमनस्क होई 60 फुट गभीर बोरवेल रे खसी पड़ी। शिशुटीर बयस पाखापाखि 6 वर्ष हेबो। स्थानीय लोक एवं पुलिस मध्य शिशु को उद्धार करिबारे विफल हेले। फलरे 2टी जेसीपी पहुंची उद्धार कार्य लागिछंती। परवर्ती अपडेट रही ऑनलाइन गेमर्स को सह आलोचना कले प्रधानमंत्री। देश में टॉप गेमर्स को सह आलोचना करिछंती प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। सेमानंको मध्यरे अनिमेश अग्रवाल एवं नमन मधुरा एवं एमिति अधिक गेमर अंशग्रहण करथिले। ऑनलाइन गेम खेलिबा एवं किभଳି एही गेमर माने निजर कैरियर गढ़िले से सबु संपर्क में आलोचना करिछंती। भारत में ऑनलाइन गेमर्स को प्रति सेमानको अवदान को प्रशंसा करिछंती प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। परवर्ती अपडेट रही आज माँ समलेश्वरी पीठरे पान गुटका बैन हैला। तेबे आज माँ समलेश्वरी पीठरे पान गुटका बैन हेबो। एने मंदिर ट्रस्ट बोर्ड पक्षर खबर मिली। जदि कौन से व्यक्ति नियम को न मानिले तेबे तांको विरोध रे बड़ कार्यानुष्ठान ग्रहण करा जिवो। परवर्ती अपडेट रही सीयूईटी पीजी रिजल्ट घोषणा कला नेशनल टेस्ट ऑफ एजेंसी। नेशनल टेस्ट ऑफ एजेंसी पक्षर कॉमन यूनिवर्सिटी प्रवेशिका परीक्षार रिजल्ट घोषणा होईछि। जेउथिरे प्रार्थी माने पोस्ट ग्रेजुएट प्रवेशिका परीक्षा देइथिले सेमाने ऑफिशियल वेबसाइट को जाई निजर फलाफल चेक करि परिबे। परवर्ती अपडेट रही निर्वाचन पूर्व सरकार देले खुशी खबर। बढ़िला 5% डीए। आजिकाली केंद्र और राज्य सरकार कर्मचारी को खुशी करने पाई बड़ पदक्षेप नेउछंती। एही समय रे त्रिपुरा सरकार महंगा भत्ता वृद्धि करिछंती। बहु संख्यक कर्मचारी एथिरे उपकृत हेबे। सरकारी कर्मचारी एवं पेंशन भोगी पाई राज्य सीएम माणिक साहा 5% डीए घोषणा करिछंती। परवर्ती अपडेट रही बढ़िबो तेलर दर। दिन को दिन अंतर्जातीय बजार रे बढ़ी चली तैलर दर। आहुरी बढ़िबा नहीं आशंका मध्य करा जाउछि। एहार कारण रही ईरान एवं इस्राएल युद्ध कारण दिन को दिन तैल दर वृद्धि पाइबाकू लागिछि। परवर्ती अपडेट रही एणिकी डिग्री कॉलेज रे कड़ाकड़ी नियम लागू हेबो। तेबे एणिकी अध्यापक मानक परि डिग्री कॉलेज रे छात्र छात्री माने मध्य सारा दिन कॉलेज रे रहिबे। संपूर्ण क्लास न सरिबा जाए छात्र छात्री कैंपस न छाड़िबा पाई निष्पत्ति निया जाइछि। परवर्ती अपडेट रही वृद्ध लोक मानक खाता को आसीबो टंका। बहु मास धरे वृद्ध होइतिबा बकेया पेंशन अपेक्षा करितिबा बहु वरिष्ठ नागरिकंक पाई एक आश्वस्ति खबर मिली अछि। तबे गत 5 मास धरे 20,000 अधिक वयस्क लोक पेंशन पाई नाहंती। तेबे सरकार कहिछंती जे
ଗତ ଅକ୍ଟୋବରରୁ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ଦେଇଥିବା ରାଶି ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କୁ ଦିଆଯାଇ ନାହିଁ, ଯେଉଁଥିପାଇଁ ବୃଦ୍ଧ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ପେନ୍ସନ୍ ମିଳିପାରୁନାହିଁ। ତେବେ ନିର୍ବାଚନ ପୂର୍ବରୁ ହିଁ 60 ବର୍ଷରୁ ଅଧିକ ବୟସ୍କ ଥିବା ଲୋକମାନଙ୍କୁ ପ୍ରତି ମାସରେ 2500 ଟଙ୍କା ପେନ୍ସନ୍ ପ୍ରଦାନ କରିବେ ଭାରତ ସରକାର। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଅପଡେଟ୍ ରହିଛି, ଆଜିଠାରୁ ଅଣହିନ୍ଦୁଙ୍କୁ ଶ୍ରୀମନ୍ଦିରରେ ପ୍ରବେଶ ମିଳିବ ନାହିଁ। ଶ୍ରୀମନ୍ଦିରରେ ବାରମ୍ବାର ଅଣହିନ୍ଦୁ ପ୍ରବେଶ ପରେ ଶ୍ରୀମନ୍ଦିର ପ୍ରଶାସନକୁ ଚେତା ପଶିଛି। ସିଂହଦ୍ୱାରରେ ଜେଟିପିଙ୍କ ସହ ପ୍ରତିହାର ସେବକଙ୍କୁ ବି ଜଗାଇବାକୁ ଅନୁମତି ମିଳିଛି। ତେବେ ଆଜିଠାରୁ ଅଣହିନ୍ଦୁ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଶ୍ରୀମନ୍ଦିରରେ ପ୍ରବେଶ କରିବା ପାଇଁ ବାରଣ କରାଯାଇଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଅପଡେଟ୍ ରହିଛି, ନିର୍ବାଚନ ଡ୍ୟୁଟିରେ ଥିବା କର୍ମଚାରୀଙ୍କୁ ମାଗଣା ଚିକିତ୍ସା ମିଳିବ। ତେବେ ଆସନ୍ତା 19 ତାରିଖରୁ ଦେଶରେ 7ଟି ପର୍ଯ୍ୟାୟରେ ଲୋକସଭା ନିର୍ବାଚନ ଆରମ୍ଭ ହେବାକୁ ଯାଉଥିବା ବେଳେ ମେ ମାସ 13 ତାରିଖରୁ ଓଡ଼ିଶାରେ 4ଟି ପର୍ଯ୍ୟାୟରେ ମତଦାନ ଆରମ୍ଭ ହେବ। ତେବେ ରାଜ୍ୟରେ ଏବେ ପ୍ରବଳ ଖରା ଅନୁଭୂତ ହେଉଥିବାରୁ ଅଂଶୁଘାତକୁ ନେଇ ବଡ଼ ପଦକ୍ଷେପ ନିଆଯାଇଛି। ତେଣୁ ନିର୍ବାଚନରେ ଯେଉଁ ଲୋକମାନେ ଡ୍ୟୁଟି କରିବେ ସେମାନଙ୍କୁ ମାଗଣା ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ସେବା ମିଳିବ। ନ୍ୟୁଜ୍ ଗୁଡ଼ିକ ଭଲ ଲାଗିଲେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ଗୋଟିଏ ଲାଇକ୍ କରି ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ।